अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये ड्राइंग पर काम चल रहा है। ये जिस किसी को भी दरवाज़ा गेट बनवाना होता है, कुछ भी, वो उसकी हमें फ़ोटो देते हैं और हम उसके कन्फर्म साइज़ की ड्राइंग उस पर निकलवा कर उसके ऊपर काम करते हैं। इस तरह हम वर्कर लोगों को बहुत आसानी होती है। ये देखें दोस्तों, ये ड्राइंग है पूरी, इसकी ये फ़ोल्ड की हुई है।